Very good morning, children. Let us start with the second chapter from the calculus branch, that is differentiation. In the last year, you had learnt about limits and continuity. Today, we'll learn about differentiation. Initially, I'll revise whatever differentiation you have studied in class 11. So, very first thing is the definition of differentiation. It is called as first principle. First principle means definition of differentiation. तो differentiation का definition क्या बोलता है? If limit h tends to 0, f of x plus h minus f of x upon h exist. अगर किसी भी f of x function के लिए if this limit is finite and it exist, then the answer of this limit, then f dash x, that is nothing but this limit is the, write again, f dash x is limit ka jo answer, it is denoted by f dash x, is the derivative of f of x. Agar ye limit exist karta hai to iska jo bhi answer aayega, that is denoted by f dash x, and that f dash x is nothing but derivative of f of x. Okay, just to give a quick recap, I'll take one simple example. Suppose f of x hai mera x square. So first I will find what is f of x plus h. That will become x plus h the whole square. So let us try whether f dash x exists or not. So what will I do? I'll apply the definition of limit. Yaega x plus h the whole square minus x square upon h. If you open this, what will get? X plus h minus x, x plus h plus x upon h. So x, x cancel. Then again h, h cancel. So what is left? 2x plus 0, that is 2x. In short, agar mera f of x, x square hai, to iska derivative kya aa raha hai? 2x. Since the limit exists, so x square ka derivative kya ho gaya? 2x. Now always, it is not possible to apply first principle for every sum. So now we will learn directly the formulas of some standard function. Un standard functions ka by default differentiation kya aata hai? Let us learn that. Okay? Wo sab first principle se hi aaya hai. So derivative of x raised to n. Here x is the variable and n is the number. N can be any integer or any rational number. Then derivative of x raised to n is n x raised to n minus 1. Power comes in front. Power reduces by 1. Then derivative of constant. Agar k constant hai, derivative of only constant is 0. Derivative of constant kya aayega? 0. Then derivative of 1 upon x. Derivative of 1 upon x is minus 1 upon x square. Then derivative of logarithmic function log x. Derivative of log x is 1 upon x. Then derivative of trigonometric functions. Sin x ko derivative lagaya, you will get cos x. If you apply derivative to cos x, I will get minus sin x. Then derivative of tan x will be sec square x. Derivative of cosec x is minus cosec x cot x. Derivative of sec x, this you have learned already, so just a quick revision. Sec x tan x. Then derivative of cot x minus cosec square x. Derivative of a raised to x. Now here a is a number and x is the variable. So a raised to x ka derivative aayega a raised to x log a. Then derivative of e raised to x. E raised to x. Aaya samajh mein? Also you can learn derivative of root x. There is no need to learn because this can be written as x raised to half. The moment I say x raised to half, तो फर्स्ट फॉर्मूला अप्लाई करोगे तो इसका आंसर आएगा
वन अपॉन टू रूट एक्स. क्या आएगा इसका आंसर? वन अपॉन टू रूट एक्स. नाउ देर इज देर आर मोर फार्मूलाज ऑफ इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री दैट विल लर्न इन द लेटर हाफ. अभी फिलहाल आपने सिर्फ ये फार्मूलाज याद रखने हैं, ठीक है. देन वी ऑल्सो लर्न अबाउट डेरेवेटिव ऑफ यू प्लस वी. सपोज यू इज अ फंक्शन ऑफ एक्स एंड वी इज अ फंक्शन ऑफ एक्स. यू और वी दोनों एफ के फंक्शन, दोनों एक्स के फंक्शंस है. तो अगर मुझे डेरेवेटिव ऑफ यू प्लस वी निकालना है, सो डेरेवेटिव गेट्स मल्टीप्लाइड, आई विल गेट डी यू बाई डी एक्स प्लस डी वी बाई डी एक्स. ओके, देन डेरेवेटिव ऑफ यू माइनस वी, सेम डेरेवेटिव ऑफ यू माइनस डेरेवेटिव ऑफ वी. देन डेरेवेटिव ऑफ प्रोडक्ट रूल. सपोज वी हैव मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू फंक्शंस, मल्टीप्लीकेशन ऑफ टू फंक्शंस का डेरेटिव निकालना है, तो मेरा आंसर आएगा u इंटू डेरेवेटिव ऑफ v प्लस v इंटू डेरेवेटिव ऑफ u. मतलब फर्स्ट फंक्शन इंटू सेकेंड फंक्शन का डेरेवेटिव प्लस सेकेंड फंक्शन इंटू फर्स्ट फंक्शन का डेरेवेटिव. एंड लास्ट वी हैव u बाय v रूल. सो यू विल गेट v दैट इज डिनोमिनेटर इंटू डेरेवेटिव ऑफ न्यूमरेटर माइनस न्यूमरेटर इंटू डेरेवेटिव ऑफ डिनोमिनेटर डिवाइड बाय सॉरी डिनोमिनेटर स्क्वायर. डिनोमिनेटर इंटू डेरेवेटिव ऑफ न्यूमरेटर माइनस न्यूमरेटर इंटू डेरेवेटिव ऑफ डिनोमिनेटर अपॉन डिनोमिनेटर का स्क्वायर. ओके, लेट अस टेक इन सिंपल एग्जांपल ऑफ यू वी रूल. सपोज इट इज एक्स स्क्वायर लॉग एक्स. मुझे एक्स स्क्वायर लॉग एक्स का डेरेटिव निकालना है. सो विल आई राइट फर्स्ट फंक्शन इंटू सेकेंड फंक्शन का डेरेवेटिव प्लस सेकेंड फंक्शन इंटू फर्स्ट फंक्शन का डेरेवेटिव. करेक्ट, सो यहाँ पर आएगा लॉग एक्स का डेरेवेटिव दैट इज वन अपॉन एक्स. यहाँ पर आएगा एक्स स्क्वायर का डेरेटिव दैट इज टू एक्स. सो नाउ इफ यू सिंप्लीफाई यू विल गेट एक्स प्लस टू एक्स लॉग एक्स. आई होप यू अंडरस्टैंड हाउ टू अप्लाई यू वी रूल. नाउ आई हैव गिवन एन एग्जाम्पल. ओके, लेट अस टेक वन मोर एग्जाम्पल फॉर यू बाई वी रूल. नाउ वी हैव एक्स स्क्वायर अपॉन साइन एक्स. सपोज तो क्या आएगा, डिनोमिनेटर स्क्वायर आएगा पहले, तो दैट इज साइन स्क्वायर एक्स. देन डिनोमिनेटर इंटू न्यूमरेटर का डेरेवेटिव माइनस न्यूमरेटर इंटू डिनोमिनेटर का डेरेवेटिव. सो न्यूमरेटर का डेरेवेटिव एक्स स्क्वायर का टू एक्स, डिनोमिनेटर में साइन एक्स का कॉस एक्स. अंडरस्टूड? नाउ सी, टिल नाउ वॉट एवर यू हैड लर्नड द फॉर्मूलाज एवरीवेयर यू हैड एक्स लाइक साइन एक्स कॉस एक्स टैन एक्स लॉग एक्स एक्स स्क्वायर. सिंगल फंक्शन था. क्या था? एवरीवेयर इट वॉज सिंगल फंक्शन. नाउ टूडे वी लर्न डेरेवेटिव ऑफ कंपोजिट फंक्शंस दैट इज डिफरेंशिएशन ऑफ कंपोजिट फंक्शंस. मतलब फंक्शन के अंदर फंक्शंस आएंगे. सो आई टेक सम सिंपल एग्जांपल्स टू एक्सप्लेन यू फर्स्ट, देन विल गो फॉर लिटिल बिट कॉम्प्लिकेटेड एग्जांपल. सपोज द क्वेश्चन इज y इज इक्वल टू साइन ऑफ एफ ऑफ एक्स. हमें साइन एक्स का डेरेटिव पता है. व्हाट इज डेरेटिव ऑफ साइन एक्स चिल्ड्रन? साइन एक्स का डेरेटिव है कॉस एक्स. बट यहां पर साइन ऑफ एफ ऑफ एक्स आ गया. आई हैव टू फंक्शंस, एक तो साइन एक्स है दूसरा एफ ऑफ एक्स है. दिस कैन बी सिमिलरली रिटन एज सपोज आई हैव साइन थ्री एक्स. तो देखो पहले एक्स को थ्री से मल्टीप्लाई किया, वो एक फंक्शन, फिर उस थ्री एक्स के ऊपर साइन ऑपरेटर साइन फंक्शन लगा दिया. सो हाउ मेनी फंक्शंस आई हैव? टू फंक्शंस. सो हियर इफ आई वांट टू अप्लाई डेरिवेटिव, सबसे पहले मैं आउटर मोस्ट फंक्शन का डेरेटिव लगाऊंगा. वॉट इज डेरेवेटिव आउटर मोस्ट फंक्शन? वॉट इज आउटर मोस्ट फंक्शन? साइन. तो साइन का डेरेटिव क्या है? कॉस. सो फर्स्ट आई विल राइट कॉस एंड कंप्लीट एवरीथिंग. तो साइन का डेरेटिव आया कॉस. नाउ आई गॉट द डेरेटिव ऑफ साइन. नाउ वॉट इज लेफ्ट? एफ ऑफ एक्स. एफ ऑफ एक्स का डेरेटिव क्या है? एवरीबडी नोज एफ डैश एक्स. क्या है एफ ऑफ एक्स का डेरेटिव? एफ डैश एक्स. आर यू गेटिंग इट? साइन ऑफ एफ ऑफ एक्स का आंसर आएगा कॉस ऑफ एफ ऑफ एक्स इंटू एफ डैश एक्स. तो क्या करना है?
आउटर से इनर जाना है और हर फंक्शन का डेरिवेटिव निकालना है. सो सिमिलरली इफ आई वांट टू राइट डेरिवेटिव ऑफ साइन 3x, तो साइन एक फंक्शन है, 3x एक फंक्शन है, तो साइन का डेरिवेटिव क्या आएगा, कॉस 3x. साइन का हो गया, नाउ गो इनसाइड 3x. 3x का डेरिवेटिव क्या है, 3. क्या है 3x का डेरिवेटिव, 3. अंडरस्टूड? यस. अंडरस्टूड? अनदर एग्जांपल, y इज इक्वल टू log ऑफ log x. सपोज क्वेश्चन है y इज इक्वल टू log ऑफ log x. नाउ आई नो व्हाट इज डेरिवेटिव ऑफ log x, बराबर. मतलब इस बाहर वाले का डेरिवेटिव तो मुझे पता है, बट यहाँ पर x के जगह पे क्या आया है, अनदर फंक्शन. सो आई विल डेरिवेट, लेट अस सी. सबसे पहले आई विल डिफरेंशिएट द आउटर मोस्ट पार्ट, अज्यूमिंग दिस होल एज x. इस पूरे को मैं x अज्यूम करूँगा, तो इस log x, आउटर वाले log x का डेरिवेटिव क्या आएगा, 1/x. यहाँ पर मेरा x कितना है, log x, इंटू, अब log x का डेरिवेटिव क्या आएगा, 1/x. मैंने पहले इसका डेरिवेटिव निकाला, देन इसका डेरिवेटिव निकाला, गेटिंग इट. सो log ऑफ log x का डेरिवेटिव आएगा 1/log x इंटू 1/x. क्या आएगा, 1/log x इंटू 1/x. नाउ द शॉर्टकट ट्रिक, फर्स्ट काउंट द नंबर ऑफ फंक्शंस. जितने फंक्शंस होंगे उतने डिफरेंशिएशन आपके पास आएंगे. तो देखो, साइन और f दो फंक्शन थे, तो दो डिफरेंशिएशन आ गए. साइन और 3x दो फंक्शन थे, दो डिफरेंशिएशन आ गए. log log दो फंक्शन थे, तो दो डिफरेंशिएशन आ गए. आया समझ में? यस. नाउ सपोज इफ आई से y इज इक्वल टू स्क्वायर रूट ऑफ x स्क्वायर प्लस 5. अगेन हियर आई नो व्हाट इज डेरिवेटिव ऑफ रूट एक्स, करेक्ट. मुझे रूट एक्स का डेरिवेटिव पता है, बट यहाँ पर रूट एक्स नहीं है, रूट के अंदर फिर से एक फंक्शन है. मतलब कितने फंक्शन हो गए, दो फंक्शन. तो पहले हम डेरिवेटिव निकालेंगे रूट का. रूट का डेरिवेटिव क्या आता है, 1/2 root, बराबर, इंटू. अब रूट के अंदर क्या है, एक्स स्क्वायर प्लस 5. तो एक्स स्क्वायर प्लस 5 का डेरिवेटिव क्या है, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव 2x, 5 का डेरिवेटिव 0. आप लोग गलती क्या करते हो, आप लोग डेरिवेटिव निकालते ही जाते हो, इसलिए हमेशा क्या करो, काउंट द नंबर ऑफ फंक्शंस. रूट एक फंक्शन है, अंदर एक क्वाड्रेटिक फंक्शन है. सो दो फंक्शंस है, तो दो डेरिवेटिव्स आ जाएंगे, पहले रूट का, फिर अंदर के क्वाड्रेटिक वाले पार्ट का. अंडरस्टूड? क्लियर? नाउ सपोज द क्वेश्चन इज y इक्वल टू साइन एक्स द होल क्यूब. y इज इक्वल टू साइन एक्स द होल क्यूब. जब भी पावर में नंबर आता है, हमेशा याद रखो x रेस टू n का डेरिवेटिव अप्लाई करना है. वेन एवर वी गेट पावर, वी अप्लाई डेरिवेटिव ऑफ x रेस टू n. बट यहाँ पर x नहीं है, तो अगेन दो फंक्शन है, एक पावर फंक्शन और एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन, करेक्ट. सबसे पहले पावर कम्स इन फ्रंट, पावर रिड्यूसेस बाय 1, है ना. x क्यूब है, तो x क्यूब का डेरिवेटिव क्या आता है, 3x square. सो x क्यूब का डेरिवेटिव 3x square इंटू, इस क्यूब का डेरिवेटिव हो गया. अब इनर मोस्ट फंक्शन क्या है, साइन x. साइन x का डेरिवेटिव क्या आएगा, साइन x का डेरिवेटिव आएगा cos x. क्या आएगा साइन x का डेरिवेटिव, cos x. सो इट बिकम्स 3 sin square x इंटू cos x. आया समझ में? आई विल टेक वन मोर. y इज इक्वल टू tan क्यूब x square. सपोज y इक्वल टू tan क्यूब x square. तो यहाँ पर कौन से फंक्शन है बच्चों, एक तो क्यूब, दूसरा tan, तीसरा स्क्वायर. एक tan का क्यूब, एक tan और एक x square. तो डेरिवेटिव भी वैसे ही आएगा. सबसे पहले क्यूब का डेरिवेटिव आएगा, सो पावर कम्स इन फ्रंट, पावर रिड्यूसेस बाय 1, बराबर. मतलब इसका डेरिवेटिव हो गया. अभी क्या बचा, नेक्स्ट फंक्शन क्या है, tan x square. tan x का डेरिवेटिव क्या है, sec square. tan x का डेरिवेटिव क्या है, sec square. तो क्यूब का हो गया, tan का हो गया, लास्ट फंक्शन क्या है, x square. तो x square का डेरिवेटिव क्या है, 2x. क्या है x square का डेरिवेटिव, 2x. अंडरस्टूड? प्लीज वॉच दिस वीडियो 2-3 times टू अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ डिफरेंशिएशन ऑफ कंपोजिट फंक्शंस, या इसको चेन रूल भी बोलते हैं. क्या बोलते हैं, चेन रूल. क्यों बोलते हैं चेन रूल, बिकॉज फंक्शन के अंदर फंक्शंस हैं. क्या है, फंक्शन के अंदर फंक्शंस. इफ यू अंडरस्टैंड दीज सम्स, इट मीन्स योर डिफरेंशिएशन चैप्टर इज ओवर. ये मेन कॉन्सेप्ट, द फर्स्ट स्टेप इन दिस चैप्टर इज
अंडरस्टैंडिंग द डिफरेंशिएशन ऑफ कंपोजिट फंक्शंस और अंडरस्टैंडिंग चेन रूल. आई हैव टेकन वेरी फ्यू सम्स. इन द नेक्स्ट क्लास विल बी डीलिंग विद मेनी मोर सम्स. ऑलमोस्ट 20 to 25 सम्स आई विल टेक. सो यू गेट अ नाइस अंडरस्टैंडिंग हाउ टू सॉल्व द सम्स एंड अ डिफरेंशिएशन पार्ट विल नेवर गो रॉन्ग. ओके सो नेक्स्ट क्लास विल अगेन कंटिन्यू विद चेन रूल सम्स. अभी हमने सिर्फ नॉर्मल सिंगल फंक्शंस देखे हैं. इन द नेक्स्ट क्लास विल सी एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लीकेशन, डिविजन, उसके अंदर कंपोजिट फंक्शंस. ओके.